एक हरे भरे जंगल में एक नन्हा तोता रहता था। उसके पास धन नहीं था, लेकिन मेहनत का हुनर था। रोज सुबह वह पेड़ों से मीठे फल तोड़ता और अपनी सुरीली आवाज में गाना गाकर जंगल के जानवरों को बुलाता। उसका गाना सुनकर हिरण, बंदर और खरगोश आ जाते और फल खरीद लेते। तोता ईमानदारी से फल बेचकर अपना पेट भरता और खुश रहता। उसकी मेहनत